अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके परिंदे भी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि आम का सीज़न आ चुका है, आम भरपूर है, तो मैं भी अपने पेरेंट्स के लिए आम लेकर आया हूँ। कोशिश करें आप भी इनको आम खिलाया करें, ये बहुत शौक से खाते हैं, तो इनके लिए ये बेहतरीन चीज़ है। ये देखें, इसको मैंने अपने बर्ड को आम डाला था और इसको पहले भी एक दो तो दे चुका हूँ, तो मैं वीडियो आज इसलिए बना रहा हूँ कि आपको दिखाऊँ कि ये आम कितने शौक से खाते हैं।